देखो यार, हाल ही में हुए 23 नवंबर 2025 में इथियोपिया में इतना बड़ा ज्वालामुखी फटा है कि उसका काला धुआं हमारे भारत को भी अपनी चपेट में ले सकता है। आखिर इस बात में कितनी सच्चाई है, तो चलिए जानते हैं। दरअसल दोस्तों, 23 नवंबर 2025 को हेली गुब्बी ज्वालामुखी में 12,000 साल बाद विस्फोट हुआ है और इससे निकला धुआं आसमान में 15 किलोमीटर तक ऊपर चला गया, जिसको अंतरिक्ष से भी देखा गया है। ऐसे में आसपास के गाँव तुरंत ही धुएं से ढक गए और वहाँ दिन में अंधेरा हो गया। और कुछ रिपोर्ट के अनुसार ज्वालामुखी से निकले धुएं का गुब्बारा यमन, ओमान, उत्तरी पाकिस्तान और भारत तक पहुंचकर आया है। लेकिन यहाँ आते आते ये बहुत ही कम हो गया, जिससे थोड़ी बहुत हवा खराब हो सकती है, लेकिन इंडिया सेफ है।